डीप ब्रीथ करो, रिलैक्स, डीप ब्रीथ, रिलैक्स, डीप ब्रीथ। यहीं पे पेन हो रहा है ना? ठीक है। ये एंटीरियर पेल्विक टिल्ट जो है उसको करेक्शन कर रहे हैं, ठीक है? ये हिस्सा है ना? चल के देखना कैसा फील हो रहा है। पेन कम हुआ? कंफर्टेबल हो? ठीक है। कितना कम हो गया? काफी हो गया हद तक। ठीक है, बैठ जाओ। ठीक लग रहा है अभी? आगे से प्रिकॉशन ध्यान रखना है। डेडलिफ्ट थोड़े दिन के बाद करनी है, चौकड़ी मार के नहीं बैठना है थोड़े दिन, ठीक है?